नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे दोस्तों, दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के सभी प्यारे जाबाज साथियों को एक अपडेट दे देना चाहता हूं। हालांकि मैंने शॉर्ट वीडियो बना दिया है। मैंने आपसे हमेशा कहा है कि पहली बार अगर आप चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि शॉर्ट वीडियो के माध्यम से जो खबर मैं वीडियो बनाकर दे रहा हूं उसी खबर को मैं तुरंत की तुरंत विद इन 15 to 20 मिनट्स इस चीज के आने के शॉर्ट वीडियो में बता देता हूं, 30 से 40 सेकंड के अंदर। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे शॉर्ट वीडियो आपके आ जाए। अब मैं आपको एक इंफॉर्मेशन बता देता हूं जो जरूरी है। वो ये है कि आपने डीपीएचसीएम का एग्जाम अगर दिया था और टाइपिंग उसकी खत्म हो चुकी है, टाइपिंग का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है प्यारे दोस्तों, यानी पूरी लिस्ट आ चुकी है। देखिए मेरे पास लिस्ट है टाइपिंग की, ये पूरी की पूरी लिस्ट आपकी यहां पर लगभग 18 से 20 पेजों की ये पूरी लिस्ट है। तो आप जाकर हमारे टेलीग्राम पर ये लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इस वीडियो के। अब जीतेंगे टाइप करेंगे टेलीग्राम पर जाकर तो भी आप डायरेक्ट चैनल पर पहुंच जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं आपका फाइनल सिलेक्शन होगा और आप अब एचसीएम बनने की कगार पर खड़े हैं। वन ऑफ द मोस्ट प्रेस्टिजियस जॉब है दिल्ली पुलिस के अंदर, बहुत अच्छी और इज्जतदार जॉब इसको कहा जाता है। बहुत अच्छा सैलरी है इसमें, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। तो अगर आप इस जॉब को ले रहे हो तो आप समझना कि यू आर वन ऑफ द मोस्ट लकीएस्ट पर्सन। ठीक है, हर आदमी को नहीं मिल पाता है। तो अगर आप एचसीएम में जा रहे हैं तो आपके लिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है माय डियर, जाइए लिस्ट देख लीजिए, आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है टाइपिंग का। जय हिंद, वंदे मातरम, गॉड ब्लेस यू मेरे प्यारे दोस्तों।